पूरा से निकल कर छाता एरिया में लग रहा है। बारिश ज़्यादा है यहाँ पर। कपास की खेती अच्छी दिख रही है। बरसात ठीक होगी तो कपास की खेती हो जाएगी। अच्छा नज़ारा है, लेकिन कहीं कहीं खेत खाली भी पड़े हैं। इसका मतलब बारिश कम हुई है। जिनके पास जुआ खेती है, ट्यूबवेल है, उनके तो खेत फैला रहे हैं, लेकिन बरसात न होने के कारण बहुत सारे खेत